राधे राधे दोस्तों। अगर आपकी भी सर्दी खांसी ठीक नहीं हो रही है, सीने में जलन हो रही है, गले में खराश हो रही है, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखना, क्योंकि मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक सिंपल सा नुस्खा। तो आपको करना क्या है, रात को खाना खाने के बाद एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी काली मिर्च, एक चम्मच शहद में मिक्स करके आपको चाट लेना है, और ऐसे ही आपको 2 से 3 दिन तक करना है, और आप देखेंगे सीने की जलन, गले की खराश कम होने लगेगी। इस वीडियो को सेव करें, शेयर करें, और ऐसे ही नुस्खों के लिए मुझे फॉलो करें।